ऐसे कुछ प्लैनेट्स जिनका आवाज सुन के तुम भी बोलोगे क्या बात है। पहले नंबर पे है हमारा नेपच्यून, ये कुछ ऐसे साउंड निकालता है। दूसरे नंबर पे है मरकरी, ये कुछ ऐसी साउंड निकालता है। तीसरे नंबर पे हमारा सबसे गर्म प्लैनेट वेनस, ये कुछ ऐसी साउंड निकालता है। क्या ही मस्त लग रहा है ना फोकट में सुनने में। चौथे नंबर पे है हमारा अर्थ। पांचवें नंबर पे है हमारा यूरेनस। छठे नंबर पे है हमारा जुपिटर, है तो भारी लेकिन आवाज में उतना दम नहीं है। सातवें नंबर पे है हमारा सैटर्न। आठवें नंबर पे है इलॉन चाचा का मार्स, ये कुछ ऐसे साउंड निकालता है। और नौवीं नंबर पे है प्लेटो, ये कुछ ऐसे साउंड निकालता है। अच्छा लग रहा है ना बेटे फ्री में सुन के। अब बचा सिर्फ सन, ये भी सुन लो उसकी आवाज।